सांस लेने पे सीने से घबराहट की आवाज आती है, क्या करें इसके लिए? तो सिंपल से आप दो काम कर सकते हैं। पहला, गर्म पानी का आप भाप लें, ठीक है। गर्म पानी करके जिस तरह बच्चे गोद में लेके बैठते हैं उस तरह बैठ जाइए। आपने कवर कर लीजिए, कम से कम 15 मिनट आप इसको भाप लें। हफ्ते में 2-3 बार ले सकते हैं। उसके अलावा आप गर्म पानी कीजिए, गर्म पानी में अदरक एक आधे इंच का टुकड़ा चॉप करके डाल दीजिए। उसके ऊपर 3 से 4 पीस तुलसी का पत्ता और 3 से 4 पीस पुदीना का पत्ता होता है डाल दीजिए और इसको अच्छे से उबाल लीजिए। उबलने के बाद इसको थोड़ा ठंडा होने दीजिए। अब इतना भी ठंडा नहीं, सिर्फ चाय की तरह होने दीजिए इसको। और एक कप में इसको डाल लीजिए। जो भी अदरक है उसको आप चिबा सकते हैं, जो भी पत्ते हैं जो पुदीना के तुलसी के उसको भी आप चिबा कर पानी को आप पी लीजिए। सुबह शाम 2 टाइम इसको यूज कीजिए खाने से पहले। जो भी आपकी घबराहट की प्रॉब्लम होगी सीने की वो दूर हो जाएगी। जिनको अगर बवासीर की शिकायत है वो अदरक को अवॉइड करें, अदरक को बाहर निकाल कर फेंक सकते हैं।